आज 10 रुपए में 10 रुपए में 10 रुपए में। ओहो सर, ठीक ठाक तुम्हें तगड़े लाड़ी ठीक। चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो फ्रेंड्स कैसे हो आप लोग? आई हो पास हुई बढ़िया ही होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप जानती है आज चुरा का मेला है, तो आज हम उधर जा रहे हैं और आप देख सकते हो ये भी जा रहे हैं और अभी हम इधर बंगलाधार में पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हो ऊपर बंगलाधार का ये बगीचा है और पीछे से देवता आ रहे हैं और अभी हम 3 जने आगे दौड़ के जा रही है ऊपर मेले में। तो फ्रेंड्स अभी हम मेले में पहुंच चुके हैं और इधर बारिश भी स्टार्ट हो चुकी है। आप देख सकते हो हमारे बाद भी भीग चुके हैं और इधर बिना पैसे का स्नान हो रहा है और आप भी आइए और इधर बिना पैसे का स्नान कीजिए क्योंकि ऊपर से बहुत ही बारिश हो रही है। तो फ्रेंड्स इधर बारिश बहुत ही हो रही है और अभी हम इधर टेंट के नीचे बैठे हुए हैं और ये हमारे पंडित जी इधर निकालनी होती है, इनके पास आइए, इनका नाम पता हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और आप देख सकते हो इधर कैसे इनका हो चुका है ठंड से। हाँ जी 10 रुपए में 10 रुपए में 10 रुपए में छोटी ले जाइए 10 रुपए में। ओहो सर, ठीक ठाक तुम्हें तगड़े लाड़ी ठीक। महाराज ओ सर ठीक ठाक, ओ सर ठीक ठाक तुम्हें ब्लॉग बनना जरा। आप देख सकते हो उधर हमारे 2 बंदे बैठे हैं। ले लो पार्टी ले लो 10 रुपए में। हेलो गाइस हेलो हेलो गाइस हेलो। जैसे कि आप लोग को पता है आ चुके हैं अपनी नई वीडियो में। हाँ प्रवीण भाई के चैनल के साथ बहुत अच्छा है। चैनल को सिस्टम हिला देंगे, सिस्टम हिला देंगे। हर नाम आ रहा एक बार हमारे ब्लॉग में ये सिस्टम हिला देंगे। सिस्टम हिला देंगे। तुम्हारे लाइक और शेयर कीजिए, ठीक है भाई। बहुत अच्छे भाई है, इनका चैनल सब्सक्राइब कर देना। नमस्कार भाई सब्सक्राइब कर देना, शेयर हो सकता है वहां शेयर करना। धन्यवाद धन्यवाद, थैंक्स फॉर लॉट। ये देखिए आपका आप अच्छे से ग्रो करेंगे हम आपको। भाई जी क्या हाल है? ब्लॉग में आइए ने ब्लॉग में आइए। क्या हाल है? ये देखिए तो मिलते हैं दूसरी क्लिप में। हम आपको बताते रहेंगे क्योंकि इधर बारिश का बड़ा प्रकोप बन चुका है। हम आपको बताते रहेंगे। हम आपको आप देख सकते हो यहाँ से चुराग मेले का नजारा। ये देखिए इधर हम आए हैं, ये देखिए गुड खरीदी इधर आप देख सकते हो ये ले रहे हैं। ओहो भाई साहब ठीक ठाक, आइए जी आप ये अपने भाई साहब है इधर आइए। आप देख सकते हो इधर दुकानें लगाई है इन्होंने, अच्छे अच्छे गुड्डे ले जाइए यहाँ से। तो इधर हम मेले में आ चुके हैं अपने पैसे गंवाने और कुछ भी नहीं मिलता मेले में, बस पैसे गंवाने आ जाते हैं इधर। हाँ जी बाबू जी क्या ले रही इधर? ओए काय को रहा इधर पंगा? बेस के 3 आइटम, बेस के 3 आइटम। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इधर बहुत ही हमारे सामने ऊपर से पहाड़ी गिरती हुई और इधर इसको काट भी दिया है अभी अभी और यहाँ से रास्ता बंद है। यहाँ से जा रही है बड़ी मुश्किल से गाड़ियाँ। आप देख सकते हो कितने चट्टाने आई है। ये आप देख सकते हो ऊपर पूरी पहाड़ी आई ऊपर से। तो फ्रेंड्स अभी मेला चुका है खत्म, तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ। तो ये देखिए अभी हमने लास्ट में जब मेला खत्म हुआ तभी हमने खरीदारी की है, एक गॉगल्स लिए है। तो अभी हम जा रहे हैं घर की तरफ और आप देख सकते हो अभी भी हम 3 ही बंदे हैं। तो कैसा लगा आज का ब्लॉग आपको हमारा, प्लीज कमेंट में जरूर बताइएगा। तो खत्म है इस ब्लॉग को, यहीं पे एंड मिलते हैं न्यू ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।